बहुत मजा आ रही है, दिल तो एकदम गार्डन गार्डन सा हो गया। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। स्वागत है आप सभी का मेरे नए व्लॉग में। हाँ देखो गाइस, बड़ा होशियार लोंडा है। ऐसे लोंडों की इस देश में आवश्यकता है। ठीक है, तो अभी चलते हैं गाइस कॉलेज। आप देखते रहिए, बने रहिए हमारे व्लॉग में। अभी आप चलते हैं कॉलेज यहाँ से। क्यों ओ लोटा ही टूट गयो। चलो गाइस चलते हैं। जंगल के पास चलते वहाँ पर या फिर रोड पे चलते, देखते हैं कहाँ पर वो काम कर रहा है। चलो भाई साहब, बहुत मजा आ रही है, दिल तो एकदम गार्डन गार्डन सा हो गया। गाइस अभी देख लो, मैं भर रहा हूँ डरम। नहाएंगे डरम में, डरम में, डरम में, डरम में, डरम में, डरम में। सुपरवाइजर कहाँ है? सुपरवाइजर गया रूम पे। कल भी नहीं खाया, बताया भर दिन, रात में भी नहीं खाया। क्या रात में भी नहीं खाया कति खाना, रात में भी खाना नहीं था। ठीक, क्या कर रहा है? भूख लगा है, देख रहे तो खाना कौन रोका तेरे? रात को कोई पकड़ा था तेरे को? खाना नहीं था, नहीं था, खत्म हो गया। वो पूछा मेरे को, बोला 3 बनो खाना बनाना। मैं कहा बनाना। गोलू को मैं ये भी बोला। ये बात तो मेरे को मालूम है। पहले 10 बजे गया, 10 बजे गया तो खाना बोला लेट है। अभी देखो गाइस, मैं स्विमिंग पूल के अंदर कितनी देर तक सांस, अरे पीछे रख। देखो गाइस, बड़ा स्विमिंग पूल है। कितनी देर तक सांस रोकता हूँ? आप गिनती करना। सोइल गिनती करेगा, मैं नीचे रहेगा। जोर से करना। अरे भाई, मेरे को तो गिनती नहीं आता है। मैं देख सकता हूँ, सेकेंड में मालूम पड़ जाएगा कितना। एक सेकेंड में एक ही बार होता है, बोलता है बंदा डूबा है। और आंखें भी बोला है खोल के देखना, बोला मेरा आंख लाल हो जाएगा गाइस। आँख खोल के देखा, सब खोल पानी के पानी दिख रहा है अंदर। पानी पानी दिख रहा है गाइस ये गिनती नहीं कर रहा है, ये ब्लॉग में बोल रहा है गाइस मेरे को गिनती आता नहीं है, मैं क्या करूं। सुनाई पड़े छे कि? सुनाई पड़े छे पानी? फिर आँखें खोलो। एक, रे सीट डुबा रे। अब बाप रे बाप, ई का हो गया गुरु। फिर जाएगा देख, तू याद रख। तैरना कैसे होता है? तैरता कौन है बंदा? ये नदी नहीं है। नहीं, फिर भी कैसे रहता है वो पानी में? ऐसे खड़ा भी रह जाता है ना पानी में? कैसे रहता है? पानी में खड़ा रह जाएगा, पर नदी नहीं है ना, पूरा नदी। मैं तो हाथों के बल से उड़ रहा हूँ। पानी में शरीर हल्का हो जाता है। देख अब की बार काउंट कर, रियल में कितनी देर रहता? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 20 तक की गिनती हुई है। बस इतना ही काफी है इसके लिए। देखो पानी पी रहा बनता, सांसें निकल रहा। देखो देखो ऐसे। कितनी देर रहा? 20 20। अब की बार 36 रहेगा। अरे 20 निकल जा तू। अब तेरा हिसाब करो। अब तेरा हिसाब करो। आ जा ले मेरे को भिगाया कि भीगा कैसे तू? देखा गाइस, ये डूबा मेरे को पानी में भिगा दिया। भीगा कैसे? तू ऐसे पानी में जब मार कर गया तो फिर पूरा पानी उड़ गया। तो तभी बार खींचा मेरे को। तो ले मैं दोबारा जाता। एक, अरे सुनना, भिगाते रहता तू। अब हो गया तेरा। गाइस नहा धो लिए भाई, चलते रूम पे खाएंगे खाना। कैसा छोटू? हाय जी, बोला हाय जी। हाँ चलो गाइस, चलते रूम पे। गाइस हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं और हमारे ये जिगरी यार, जिगरी दोस्त, जिगरी फ्रेंड, मगर आज हम जा रहे हैं। आज ये देखो, आज कुछ नहीं बोल रहा है। देखो गैस, आप देख ही सकते हो। आज जा रहे हैं हम लोग, बहुत साथ में मस्ती करते हैं। आप देख ही रखते ब्लॉग में, तो ऐसे ही देखते ही होंगे। बहुत मस्ती करते हैं। इसमें भी आज मस्ती किया है, पानी में देखते हैं, बहुत मस्ती किया है। मगर आज हम लोग जा रहे हैं 2 आदमी।
उसके लिए उदास है ज़रा। गाइस कोई बात नहीं, फिर मुलाकात होगा बस 15 दिन के अंदर में। ठीक है गाइस, ये जा रहा है। वो कहाँ गया गुरु? ये देखो, वो तो सबसे पहले छठ में किया है। बाप रे बाप। देखो गाइस, ये लोग जा रहा है, तो देखते हैं कब आता है वापिस इस व्लॉग में। आएंगे गाइस, 15 दिन का इंतजार करो। पर बोल तो 15 दिन का इंतजार है। हाँ। आएंगे और जरूर आएंगे। ये देखो गाइस, हम कपड़े लेने आए हैं। सतियार कपड़ा देख जो। देखो गाइस, चलते हैं। ये मैंने ये लिए, इसमें ये ट्रायल करते हैं, उसके बाद मालूम पड़ेगा। अपने को साइज वो फिट नहीं हुआ, दूसरी साइज लेके आते हैं। इसमें ट्रायल लेते हैं, साइज फिर फिट होता है, उसके बाद में लेते हैं गाइस। चलो कैसी लग रही है? अच्छी लग रही है। ऐसी वीडियो बना रहा सतीश का। सतिया, ए सतिया, राजियन देख। सतिया राजियन देख। हाँ बड़ो बड़ो। चलो गाइस, आ चुका हूँ कारखाना। तो गाइस कारखाना में आ चुका हूँ अभी। ये देख लो, ये है चंदन कुमार। हाय बोल रहे। हाँ तो गाइस, अभी मैं आ चुका हूँ कारखाना। और चंदन इधर देख तो अभी चलो गाइस, अपन यहाँ पर बैठे हैं। ये देखो गाइस, चंदन है इधर, देख तो चंदन। इधर देख चंदन। तो गाइस अभी कारखाना बैठे हैं, तो चलते हैं अभी गाइस रूम पे, और व्लॉग को करते हैं यहीं पर ही एंड। यही था हमारे व्लॉग। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना चैनल को। मिलते जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय। जय श्री राम, जय गोगा, जय मेलडी।